बहुत समय पहले की बात है। एक प्रशांत महासागर में एक बहुत बड़ी व्हेल मछली रहती थी जिसका नाम वेली था। वेली के कोई फ्रेंड्स नहीं था। वह हमेशा अकेली ही समुद्र में घूमा करती थी। एक बार वेली बाहर आई तब उसने देखा कि ऊपर से एक चिड़िया उड़ती हुई आ रही है। उस चिड़िया का नाम बेली था। जब उसने बेली को देखा तो वे दोनों आपस में बातें करने लगे। इस प्रकार रोज बेली और वेली दोनों आपस में मिला करते और इस तरह से उन दोनों का अकेलापन भी दूर हो गया। अब वेली के पास एक अच्छा फ्रेंड था जिसका नाम बेली था और इसी तरह जी कहानी खत्म। समाप्त हुई।